क्योंकि सब खुश। कि सब कुछ। यस। बेजुबान जानवरों की जितनी सेवा कर सकते हो तो कर लो, नुकसान का सौदा नहीं है। अगर फायदा नहीं हुआ नुकसान नहीं होगा, गारंटी बात है। ये तो जैसे आयुर्वेदिक दवाई है ना, अगर वो फायदा नहीं करेगी नुकसान नहीं करेगी, हाँ। तो यही है। और जो तुम खाओगे ना वो क्या, मोमोज, मोमोज, पिज्जा, बर्गर, ये सब नुकसानदायक है। घर की रोटी खाओ मेरे भाई, घर का माड़ बनाओ, बड़ा मस्त होता है। हाँ, और बाहर के माड़ में माड़ना है दाल।